Hello and good evening everyone. Welcome to last moment study sessions. So I hope you all are doing fine right now at home and good at health, right? So chaliye fatafat aa jaiye and aaj we are going to put some light on the chapter light, correct? That is more about reflection and refraction. So if you are watching this right now, please call your friends, share with them the link to join the session. I guarantee you ke aaj kuch to cheeze aapke liye easy hone wali hai. In fact, agar light is a problem for you, then it won't be anymore. Trust me on that. So in a minute, quickly share this link of live session and call your friends. I am hoping that a good audience, all of you who are watching me right now, will be doing that right away. Come on guys. Come on, quick, and share this link in your friends or in your school group or wherever you can. Let maximum people take advantage of this one. I'm sure this will be a good session for you guys. So very quickly, call everyone, share this link of live session and call them for this last moment studies. Hi Ayush. Hello Shivam, welcome everyone to the class. So good to see you. Hello Abhinav. So guys, this session should be highly interactive. That's one requirement for this session. Aapke answers continuously aate rehne chahiye because it shouldn't be a one-way communication. Even with this tech, I want this thing to be a interactive session. Hello Swaroop, good evening Hiral. Hello Vansh. No Ayush, we are going to cover reflection and refraction, both the things. Hi Drumi. Hello Preet. Come on guys, share this live link with your friends and ask them to join in. In a minute we are going to begin with our session. That is, be bright and be right. Hello Sandhya. Hi Mohammed. Awesome guys. So one thing I guarantee you, that if when you look at the ray diagrams, and if your reaction is array diagram, it's going to be array diagram. Okay, so that is one thing that I'm going to guarantee you, that it's going to convert from a problem situation to a bonus situation. So Ayush, today our main focus would be on the ray diagrams, and second focus would be on the numericals related to lens and mirror. Hello Kriti. Technically speaking Ayush, the answer would be no, because some part the material of the mirror will also absorb, definitely. Great Karan. So without further delay, let's get into it. I hope everyone is with me right now, and pure focus, pure attention, and keep your fingers typing guys. So this is last moment studies presented by Be Right and Be Bright. Okay, so it's up to you how to spell it, whether with a hyphen or without. So let's get into it. Oh, so light, about reflection and refraction. So first part, we are going to learn about mirrors, how a mirror reflects the light, what are the types of mirror, spherical and plane. Now for 10th standard, the major focus would be on the spherical mirror, am I right? So here, laws of reflection plays the most important role guys. So I am pretty sure that up tak mein laws of reflection would be by heart for everyone, am I right? But this law is not just for learning. In each and every diagram that you draw, in each and every numerical that you solve, they play a background role. So if you look at it just like a law, just to be mugged up, then it's completely wrong. Am I right? Those who have learned this topic, they definitely know the importance of these laws. So just a quick go through, that is
द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज ऑलवेज इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ये सबके जुबान पे होगा, बट जब यूज करना चाहिए तब रिकॉल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है. सो दैट इज द फर्स्ट लॉ. सेकेंड लॉ, द इंसिडेंट रे एंड रिफ्लेक्टेड रे आर ऑलवेज ऑन द अपोजिट साइड्स ऑफ द नॉर्मल. नाउ दिस लॉ सम पीपल थिंक यार ठीक है बोलने के लिए बोल दिया, नहीं, इट हैज अ वेरी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन एंड आई विल शो यू इन दिस सेशन हाउ. थर्ड लॉ, द इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल लाई इन द सेम प्लेन. सो दीज आर थ्री लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन विच आर द बेसिक थिंग्स अबाउट रिफ्लेक्शन. सो मूविंग फॉरवर्ड, मिरर्स, यू मस्ट हैव सीन देम इन योर डे टू डे लाइफ एट वेरियस प्लेसेस. सो आई एम प्रीटी श्योर अबाउट दीज आर द एप्लीकेशंस दैट यू मस्ट हैव सीन थ्रू. सो फर्स्ट वन विच इज अ कॉनकेव मिरर, राइट? सो यू ऑल हैव सीन अ कॉनकेव मिरर. नाउ इन अ कॉनकेव मिरर विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज द कन्वर्जिंग मिरर, सम इंपॉर्टेंट टिप्स हियर. कॉनकेव मिरर के जितने भी टर्मिनोलॉजीज है, प्रिंसिपल एक्सिस, सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस, एवरीथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज मेक देम गो गो टॉपिक फॉर एवरी फॉर स्मॉल क्वेश्चंस हियर. सो एज यू कैन सी हियर द मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आर सी एफ एंड पी, सेंटर ऑफ कर्वेचर, विच इज द सेंटर ऑफ दिस एंटायर सर्कल. एज वी नो दैट द स्फेरिकल मिरर इज मेड फ्रॉम अ स्फीयर, एम आई राइट? सो उस स्फीयर का जो सेंटर होगा दैट इज द पॉइंट सी. कीप नोटिंग गाइस, कीप नोटिंग. सो दैट इज सी इज द सेंटर ऑफ दिस एंटायर स्फीयर, इफ यू कैन विजुलाइज इट, राइट? पी इज द सेंटर ऑफ द मिरर, यानी मिरर को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सके, दैट इज अवर पोल. एंड इनका मिड पॉइंट हमेशा होता है फोकस. सो फोकस हियर. So as you can see here, these are some of the incident rays, and as you can see, after reflection, they meet on the focus. ये सबको सिखाया है कि they meet on the focus. Did you ever question why? Why did they go down? Why did this ray after reflection went down? It could have gone upward, but it did not. Here is where the law of reflection plays an important role. So if you observe. And if at this point, if I have to draw a normal, sorry, my bad. At this point, if I have to draw a normal, can I say the normal would be like this? Correct? Now, if I have to draw angle of incidence, it would be here. If I have to draw angle of reflection, tell me, ab ye ray jo hai, jo incident ray hai, after reflection, इट कुड हैव गॉन अप. अगर ये ऊपर जाता तो कैन आई से सेकेंड लॉ ब्रेक हो जाता, दे वुड हैव बीन ऑन द सेम साइड ऑफ नॉर्मल. सो वो पॉसिबिलिटी सेकेंड लॉ, टू बी प्रिसाइज, सेकेंड लॉ ने नेगेट कर दी. नाउ फर्स्ट लॉ अगर हम अप्लाई करें तो कैन आई से सेम शुड बी लॉ एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, एंड दैट्स द रीजन गाइज वाई इट वेंट डाउनवर्ड एंड नॉट अप. सेम वे इफ आई हैव टू से फॉर दिस पर्टिकुलर इंसिडेंट रे, After reflection, like the first one, why didn't it go down? Upar kyun gaya? So again, this is my normal, right? And if this is the incident ray, angle of incidence, ab imagine karo, ye angle, ye reflect hoke niche jata, to can I say they would have been on the same side of normal? Yeah? So again, breaking of second law. So ये नीचे ना जाते हुए किस साइड गया? ऊपर. सो दैट्स द लॉजिक बिहाइंड दिस गाइस. डोंट जस्ट बिलीव बिकॉज इट इज सेड सो, रीजन इट. साइंस इज ऑल अबाउट रीजनिंग. सो दैट्स व्हाई ऑल द इंसिडेंट रे बिलो फोकस अपवर्ड एंड ऑल द इंसिडेंट रे अबव फोकस डाउनवर्ड. डिड यू नो अबाउट दिस बिफोर? कम ऑन, शेयर इट इन योर कमेंट्स. Did you know why all the incident rays went down and others went up? Correct? Now, this is a reason why reasoning is important. Correct? So, some of you might be knowing it, right? And some of you didn't, but now I think so. Everyone knows about it. Okay? So, moving forward to the second type. Okay, so next is the convex mirror.
So what is a convex mirror, guys? When the bulging part, if you see the bulging part is reflecting, then that type of mirror is a convex mirror. So if you observe, this is the curve and the painted part is the inner one. So can I say the bulging part is the reflecting one and also called as the diverging mirror. Now what happens? These are center of curvature, radius of curvature, pole, the principal axis, and these are the incident rays. Now apply the same logic, guys, and please try to understand how will this reflect. Now everyone must be knowing by now, okay, this is diverging, so obviously rays dur jayenge, but again reason with the same logic, which is a law of reflection. So obviously yahan se C se hamara, my bad, wait, yeah, so if I have to draw a normal here, do you observe angle of incidence opposite my angle of reflection? So all the rays above will go upward, correct, and all the rays below, if you observe here, this is our normal angle of incidence I, and this will be angle of reflection, so all the rays go downward, okay. So this is the reason why it is a diverging type of mirror. All right, so converging mirror, diverging mirror, and if you observe, these light rays are never going to meet anywhere. So jab tak light rays meet nahi hoti, image nahi ban sakta. So over there we extend them behind to make them meet, and that point is called as a focus. So guys, converging and diverging mirror, best example in a spoon. If you look, the inner part of the spoon reflecting is the converging, and if you see the external part of the spoon, it becomes the diverging type of mirror. So I know this is pretty basic thing, but unless we are not clear with basics, tricky things will not go in your head. So that's the reason I had to cover this. I hope you guys are enjoying this one. Yes, come on guys, comments, keep your fingers typing. Yes, that's right, Mohammed. Amazing, awesome. So let me take you through a little upper level now. Rules of drawing a ray diagram, shall we? So rule number one, so considering a concave mirror here, okay, concave mirror mein sabse pehli ray, if it passes through center of curvature, where will it go back? Come on guys, type in the question, type in the answer. If the incident ray is passing through center of curvature, the reflected ray will retrace the same path. So do you observe, the reflected ray is again following the same path over here. That's first rule. The second rule, what does it say? The second rule says that if an incident ray is parallel to principal axis, so ye rahi incident ray, aja yaar, ah, there it is. So incident ray parallel to principal axis after reflection has to pass through focus. Ye rule number two hai, bahut important hai, har jagah pe ye kaam aane wala hai. So this is the reflected ray passing through focus. Next one, so I have another incident ray which is coming late, okay, yeah, there it is. So agar incident ray parallel hai, after reflection it is passing through focus. It's so amazing to see you guys continuously typing the answer. Shabash. So guys, interactive. All right, so moving forward to rule number three. Yeah, so what does rule number three say? Ab ye first second rule ka opposite hai. So agar parallel tha to focus, to ulta kya hoga, incident ray passing through focus will go parallel
two principal axes. So check this out. So focus after reflection passes through principal axis, parallel to principal axis, and in the same way, passing through focus after reflection will become parallel to principal axis. So ye rules kafi important hai. And in CBSE there is one more rule in CBSE which is not there in other boards, so it's an addition one. So if incident ray is directed at the pole, after reflection it will make the same angle of reflection with the principal axis. So check this out, these angles are equal to each other. So these are the rules that you are going to need desperately if you have to draw a ray diagram. Any questions, guys? Very nice, Mohammed, highly interactive, thank you so much. All right, so these were basic things which we are going to need a lot in our today's session. All right, okay, great, all clear, thank you very much. So moving to the ray diagram, so it's up to you, pura focus karo. Agar dhyan diya to ye array diagram hoga, aur nahi dhyan diya to array diagram hoga. So definitely a very important question, frequently asked in all different boards. So no matter from where you are, this has to be done. Don't leave it an option. All right. And generally diagrams are like at least 2 to 3 marks. So very important one. So ray diagram mein, more than the hard work, go by the smart way. Understand a trick to go or done, be done with all the kind of ray diagrams. Okay. The trick is position of object versus position of the image. How are they related to each other? Agar ye samajh dala, to life jhinga lala. So check this out. The first ray diagram. So we have a concave. Sabse pehle 6 ray diagrams upon concave mirrors. So this is concave mirror. I hope you guys know how to draw this mirror. Bahut simple hai. Principal axis bana diya. No dimension is required. Then we select a point on almost extreme left hand side of the paper, mark point C, and on an average 6 to 7 centimeter should be your radius. Take a arc. All right, center point should be P, 4 lines above, 4 lines below. Okay, and midpoint jo agar aapne 6 liya hai to 3 pe focus aayega, agar aapne 7 liya hai to 3.5 pe focus aayega. So all things should be with dimension. Idam randomness pe jaoge to shayad aapko perfectly diagrams nahi banenge. Okay, okay, bilkul bilkul Abhinav, iske baad just lens diagram bhi hai, so stay tuned. All right, so what are the pattern? Just have a look at the pattern jo aapko follow karni hai. So simply sabse zyada informative hota hai apna question. क्वेश्चन ही आपको बताएगा कि ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट इन फ्रंट ऑफ मिरर कहां रखना है. ओके, सो ऑब्जेक्ट कहां रखना है ये क्वेश्चन से समझ लो. एंड आई होप यू गाइस आर क्लियर विद द रूल्स ऑफ ड्राइंग रे डायग्राम. सो एनी टू रूल्स यू पिक. ओके, जनरली मेरा फेवरेट होता है पैरेलल तो फोकस, ये एक रूल. एंड दूसरा रूल फोकस तो पैरेलल. तो नॉर्मली 50% डायग्राम में ये रूल दोनों में खत्म हो जाता है. अगर if not, then the third rule that I find is center of curvature. So always remember two rules you have to apply from the tip of the object. Or agar ye rules apply karna aa gaya, then there is no technicality apart from applying this rule. Alright guys, so are you ready to jump into the ray diagrams? So ray diagram number one, pattern dekho, pattern guys. Ray diagram number one is that if your object is at infinity, मतलब बड़ी दूर से object आ रहा है, object नहीं आ रहा actually, object से आती हुई rays. So if the object is at infinite distance, can I say आती हुई जो rays है इतना लंबा travel करके आ रही है ना कि वो एक दूसरे से हो जाती है parallel. ठीक है,
तो वेन एवर रिमेंबर इफ द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी द इमेज कमिंग फ्रॉम देयर विल बी पैरेलल टू ईच अदर. तो चलो ले आते हैं इमेजेस को, ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रे को. सो हियर कम्स इंसिडेंट रे नंबर वन. सो टेल मी, अब यहां पे ये जो रेज है वो हमारे हाथ में नहीं है, ओके, बिकॉज ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है. सो ये रेज जैसे आएंगी यू हैव टू अप्लाई द रूल्स, ठीक है. सो ऑब्वियसली आफ्टर रिफ्लेक्शन पासिस थ्रू फोकस. सेकेंड इंसिडेंट रे आफ्टर रिफ्लेक्शन पासिस थ्रू फोकस. थर्ड इंसिडेंट रे आफ्टर रिफ्लेक्शन, आंख बंद करके बोल सकते हो, पासिस थ्रू फोकस, है ना. द फोर्थ इंसिडेंट रे आफ्टर रिफ्लेक्शन पासिस थ्रू फोकस. और ये सब आपको पता ही होगा कि जहां पर भी रिफ्लेक्टेड रेज मीट हो दैट्स वेयर वी फाइंड अवर इमेज. बात समझ में आ रही है? सो कैन आई से इमेज, क्योंकि सारे रिफ्लेक्टेड रेज फोकस पे मीट हो रहे हैं, अवर इमेज इज ऑन फोकस. यस राइट कृति. सो चेक दिस आउट, इमेज इज ऑन फोकस. नाउ वॉट काइंड ऑफ इमेज इज दिस? सो काफी लोग इसमें थोड़ी थोड़ी गलतियां कर देते हैं. तो एक सिंपल टिप है, याद रखो, जब भी हमारी इमेज मिरर के पहले बनती है या सामने बनती है, इट इज अ रियल इमेज, राइट. ऑब्वियसली सिंपल सी चीज है, मिरर किस लिए है? कि लाइट जाके रिफ्लेक्ट होके वापस आए, एम आई राइट? सो अगर वो हो रहा है तो सब कुछ चंगा सी, एम आई राइट? सो सब कुछ नॉर्मल है तो रियल इमेज. क्या हम कभी ऐसा सोचेंगे कि लाइट चीर के निकल जाए और पीछे इमेज बनाए? नो. सो वो थोड़ा अननेचुरल हो जाएगा, एम आई राइट? दैट्स नॉट अवर एक्सपेक्टेशन. सो उस टाइप के इमेजेस को हम क्या बुलाएंगे? वर्चुअल, ठीक है. सो याद रखना, जब भी मिरर के सामने टप्पा खा के लाइट वापस आए तो इट इज रियल इमेज, बट जब अंदर घुस के पीछे बनाए चुप चुप के, दैट इज वर्चुअल इमेज, ठीक है. सो दैट्स वेयर अवर रियल इमेज गोस. अब दूसरी चीज, एक और टिप है याद रखना, अगर रियल है तो डेफिनेटली इनवर्टेड होगी. ये कॉम्बो में आता है, ठीक है. फ्राइज लिया तो साथ में कोक चाहिए, समथिंग लाइक दैट, जस्ट किडिंग. सो बेसिकली अगर रियल है तो हमेशा इमेज कैसी होगी? इनवर्टेड. सो रियल इनवर्टेड, एंड इफ यू ऑब्जर्व, एकदम छोटू सा डॉट है, पिल्लू सा डॉट. सो हाईली डिमिनिश्ड, ऑब्जेक्ट इतना बड़ा एंड इमेज छोटा सा डॉट, इसलिए क्या बुलाते हैं इसको? हाईली डिमिनिश्ड. सो आई होप एवरीवन इज क्लियर विद दिस रे डायग्राम नंबर वन. सो कंक्लूजन क्या है इसका? अगर ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रखा, इमेज फोकस पे है, हाईली डिमिनिश्ड है, रियल है, सच्ची है, एंड उल्टी भी है, इनवर्टेड, ठीक है. सो दैट्स योर फर्स्ट रे डायग्राम गाइस. आगे बढ़ते हैं सेकेंड पे. ये नहीं बढ़ना चाहता. ओके रे डायग्राम नंबर टू. अब ध्यान रखना, नाउ कम्स द मेन, व्हाट डू वी कॉल दिस, नाउ कम्स द मेन मंत्र. तो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था, आपने उसको थोड़ा अंदर लाया, थोड़ा अंदर लाया तो यहां कहीं होगा ऑब्जेक्ट, करेक्ट. इस पोजीशन का एड्रेस क्या है? इस पोजीशन का एड्रेस है बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर. ये एरिया का एड्रेस है बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर. तो ये हुआ सेकेंड रे डायग्राम. थर्ड रे डायग्राम क्या होगा? प्राइम लोकेशन ऑन सी. तो इस पॉइंट का एड्रेस क्या होगा? ऑन सेंटर ऑफ कर्वेचर, ऑलराइट. सो एट सी. फिर इस एरिया का एड्रेस क्या होगा? यस, इस एरिया का एड्रेस क्या होगा? पिन कोड होता है वैसे, एड्रेस होगा बिटवीन सी एंड एफ. अमेजिंग गाइस. सो ये इंफिनिटी, बियॉन्ड सी, ऑन सी, बिटवीन सी एंड एफ, चार रे डायग्राम खत्म हो रहे गाइस. नेक्स्ट कौन सा आया एड्रेस? इंपॉर्टेंट स्टेशन ऑन एफ. दैट्स राइट, क्या बात है. कीप इट फ्लोइंग, कीप इट फ्लोइंग गाइस, एंड इन्वाइट योर फ्रेंड्स टू वॉच एंड ज्वाइन इन द लाइव सेशन. ओके नेक्स्ट द लास्ट वन,
उसके आगे गाड़ी नहीं जाती है. तो लास्ट वन इज दिस एड्रेस बिटवीन एफ एंड पी. क्या बात है, क्या बात है, फुल फुल लिट अप है हा? हमारा चैट बॉक्स आज बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. सो बिटवीन एफ एंड पी, सो ये छह एड्रेस से छह रे डायग्राम बनते हैं. बड़ी सिंपल सी बात है. अब एड्रेस पता चल गए, एड्रेस तो आपको लकीली क्वेश्चन ही बताता है, राइट? हमें तो ढूंढना है कि इमेज कहां है, बट इमेज को भी ढूंढना नहीं पड़ता. सिंपल दो रूल फॉलो करने हैं, इमेज अपने आप आता है इफ यू फॉलो देम करेक्टली. सो आगे बढ़ते हैं. ऑब्जेक्ट, कैन यू सी दिस ऑब्जेक्ट? येलो कलर में हमेशा हमारा ऑब्जेक्ट होगा. बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर रखा, पहला रूल अप्लाई करते हैं. यहां से एक रे भेजा हमने पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. अब आप ही बता दो यार कहां से जाएगा ये, कहां से जाएगा? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है गाइस. आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से जाना चाहिए, क्या बात है. सो इट विल पास थ्रू फोकस. तो ये गया रिफ्लेक्टेड रे, ये बात. तो अब दूसरा रूल अप्लाई करते हैं, मेरा सेकेंड फेवरेट वन. मैंने भेज दिया टिप ऑफ ऑब्जेक्ट से फोकस. सो इंसिडेंट रे पासिंग थ्रू फोकस कैसा होगा? यस यस, कम ऑन गाइस, कम ऑन, बी इंटरएक्टिव. यस, जबरदस्त. सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट हैज टू बी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. कुछ टेक्निकलिटीज आई नहीं ना, नेचुरली नेचुरली ये जहां पे भी मीट कर रहे हैं वहां क्या बनेगा, हमारा क्या बनेगा, इमेज. कैन आई से, तो इमेज अगर यहां बनता है तो इमेज का एड्रेस क्या होगा, बोलो जल्दी क्या होगा इमेज का एड्रेस, कम ऑन गाइस, क्विक क्विक क्विक. अरे शाबाश, एड्रेस क्या कॉपी करना है आपको, बिटवीन सी एंड एफ बन रहा इमेज. कुछ मैंने कोई लॉजिक लगाया, सिर्फ रूल्स अप्लाई किए. सो इफ यू फॉलो द रूल्स यू विल रीच द राइट पाथ गाइस. That's why rules are not meant to be broken here, at least not here. ठीक है. So अब बताओ, can I say ये mirror के सामने बना है, मतलब natural सी बात है, यही बनना चाहिए तो real होगा. Therefore can I say the image is real, and as I said the combo goes like this, real है तो inverted है, correct? Awesome. Now एक और अच्छी चीज अबाउट द रे डायग्राम ड्रॉन परफेक्टली इज, इफ यू लुक एट द साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, इतना बड़ा है, एंड इफ यू लुक एट द साइज ऑफ इमेज, छोटू है, करेक्ट? तो सीधी सी बात है ना, छोटा है तो डिमिनिश्ड है, am I right? इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाना है आपको, छोटा है तो डिमिनिश्ड है, ठीक है. सो देयरफॉर रियल, इनवर्टेड एंड डिमिनिश्ड, यो दैट इज योर सेकेंड रे डायग्राम नंबर टू. Any problems facing you? Yes, yes, yes. Very nice, guys. Come on, keep it rolling. Awesome. आगे बढ़ते हैं ray diagram number 3 पे. So ये आ गया हमारा second का conclusion. I hope it's fine with you. Beyond C, between F and C, diminished, real and inverted. So the next one, ray diagram number 3. Can you see the structure is getting repeated? So ये C, F and P बनाने आपको एकदम क्लासिक आना चाहिए और रैंडम नहीं, फॉलो द dimensions. Alright? And good news for you is this video is going to stay online. So whenever you want to revise, you just have to come back, check out the dimension and practice. So these diagrams are more about practice, guys. ये देख के प्यार में पढ़ने वाले नहीं है. Okay, you have to practice it. And moving forward, ऑब्जेक्ट इज ऑन सी, तो अगला एड्रेस, अगला स्टेशन सी. सो रख दिया ऑब्जेक्ट को सी पे, सिंपल दो लाइन जितना ऑब्जेक्ट बनाना है, दो सेंटीमीटर दो लाइन, दैट्स द यूजुअल साइज. यहां से रूल नंबर वन, एज यूजुअल प्लीज डोंट माइंड इफ इट्स रिपीटेटिव, क्योंकि ये डायग्राम रिपीटेटिव है. ऑल दैट इज चेंजिंग हियर आर द एड्रेसेस. तो ये डायग्राम नहीं है, पोस्टल कोड जैसा लग रहा है. एनीवेज, so parallel to focus, am I right? And focus parallel, can you see they are intersecting here? So can I say there goes my image? Batao,
किधर आया? शाबाश, कीप इट रोलिंग, कीप इट रोलिंग. सो व्हाट डू यू ऑब्जर्व? देखने से ही आंसर आ जाएंगे. कम ऑन, रियल है वर्चुअल? सामने बना है, वहीं एक्सपेक्टेड है, टप्पा खाके वापस आया, सो रियल होगा. एम आई राइट? एंड उल्टा भी है तो इन्वर्टेड, कॉम्बो ऑफ. एंड इफ यू ऑब्जर्व, सेम साइज, राइट? तो आपको भी ये चीज ऐसे ही आनी चाहिए. सबसे ज्यादा मिस्टेक्स ये डायग्राम कराता है. इफ योर डायमेंशंस आर नॉट प्रॉपर, दिस इज द ओनली डायग्राम विच कैन और माइट गो रॉन्ग. बाकी सब में थोड़ा बहुत 19-20 इज फाइन. ओके, सो मूविंग फॉरवर्ड, इमेज इज ऑन सी, रियल, सेम साइज, इनवर्टेड. ठीक है गाइस, सो आगे बढ़ते हैं. कंक्लूजन, रे डायग्राम नंबर 4. अब मैं क्या बताऊं, आप ही बताओ कहां रखना है ऑब्जेक्ट को. चलो फटाफट, फोर्थ पोजीशन, कहां रखना है ऑब्जेक्ट को? कम ऑन, थर्ड में. क्या बात है मोहम्मद? यस पूजा, यस अनिरुद्ध, पूजा, ना ना ना, मिस्टेक, शाबाश, क्या बात है, मार ही डालोगे आज तो. सो दैट्स राइट गाइस, बिटवीन सी एंड एफ मेरे फेवरेट रूल्स अप्लाई करते हैं. पहला, पैरेलल विल पास थ्रू, फोकस. दूसरा, फोकस, चल भाई, हाँ, एंड विल पास पैरेलल. ठीक है, सो वेयर इज द इमेज बीइंग फॉर्म? सो कैन आई से बियॉन्ड सी? एम आई राइट? सो आई होप यू गाइज आर अंडरस्टैंडिंग द ट्रिक. द ओनली ट्रिक इज क्वेश्चन बोला इमेज को वहां बनाने का, फिर दो रूल अप्लाई करने का. ठीक है, एंड दो रूल्स में रिफ्लेक्टेड रे जहां पे भी मीट करे इमेज बना दो, तो वो खुद आपको आंसर बताएगा. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. सो इमेज इज बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड रियल, मैग्निफाइड एंड इनवर्टेड. कोई डाउट्स गाइस? कीप इट रोलिंग गाइस, कीप इट रोलिंग, शाबाश. सो ये आ गया आपका कंक्लूजन. बिटवीन सी एंड एफ, बियॉन्ड सी, एनलार्ज, कुछ बोर्ड्स में मैग्निफाइड होता है वर्ड, रियल एंड इनवर्टेड. ठीक है, नेक्स्ट वन इज रे डायग्राम नंबर 5. मैं क्या बताऊं, आप ही बता दो कहां रखना है ऑब्जेक्ट को. वेयर शुड आई कीप द ऑब्जेक्ट? यस यस, कीप इट रोलिंग, ऑन एफ, दैट्स राइट, ऑन एफ. सो रख दो ऑब्जेक्ट को ऑन एफ, क्वेश्चन ने बोला करना है. ठीक है, ऑन एफ. सो अब यहां पे ट्विस्ट आएगा. देखो, पहला रूल तो सिंपल था, पैरेलल विल पास थ्रू फोकस, करेक्ट. अब प्रॉब्लम यहां पे ये है कि ऑब्जेक्ट खुद फोकस पे खड़ा है, तो यू कैन नॉट पास अ रे थ्रू फोकस. तो बैकअप ऑप्शन क्या था? यस, सेंटर ऑफ कर्वेचर, राइट अनिरुद्ध. सो नाउ इसमें क्या करना है, थोड़ा ट्विस्ट है, वो देख लो. आपको क्या करना है, सिंपल सी चीज है, सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड टिप ऑफ द ऑब्जेक्ट ऐसे एक स्केल रख देनी है. ठीक है, सो कैन आई से ये बन गया इंसिडेंट रे, इवन दो फिजिकली इट्स नॉट पासिंग थ्रू सी, कैन आई से इनडायरेक्टली इट इज पासिंग थ्रू सी? यस और नो? इनडायरेक्टली इट इज पासिंग थ्रू सी, करेक्ट. सो कैन आई से इट विल फॉलो द सेम पाथ? तो नेचुरली एक स्केल रखा, दोनों काम हो गए आपका एक ही शॉट में, राइट? सो नाउ इफ यू ऑब्जर्व, दीज टू लाइन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, तो इमेज कहां बनेगी गाइस? वेयर विल बी द इमेज फॉर्म्ड? रिकॉलेक्ट द फर्स्ट रे डायग्राम. अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था तो रेस कैसी थी? ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे था तो रेस कैसी थी? पैरेलल, राइट?
तो कैन आई से अगर रेस पैरेलल है तो इमेज कहां होगा? रेस पैरेलल है तो इमेज कहां बनेगा? एट इंफिनिटी. डू यू सी द कोरोलरी हियर? इंफिनिटी तो पैरेलल, पैरेलल तो फॉर इंफिनिटी, वाइस वर्सा, राइट? सो दैट्स व्हाई दिस इमेज कैन नॉट बी शोन ऑन दिस स्क्रीन और ऑन योर नोटबुक, क्योंकि ये इनफाइनाइट डिस्टेंस पे है. ऑलराइट, सो व्हाट काइंड ऑफ इमेज इज दिस? अब कुछ लोग पूछेंगे यहां पे रियल कैसे आया. इंफिनिटी है, बट कैन आई से वो इंफिनिटी भी मिरर के तो सामने ही है ना, पीछे तो नहीं है. लाइट रेज यहीं जा रही है और आगे जाके मीट होंगी. भले इंफाइनाइट पे भी हो, इट इज स्टिल इन द डायरेक्शन इन फ्रंट ऑफ द मिरर एंड नॉट बिहाइंड. तो कैन आई से ये होगा रियल इमेज. एंड रियल हमेशा कैसा होता है? कॉम्बो ऑफ अ. रियल हमेशा कैसा होता है? इनवर्टेड, करेक्ट. सो रियल इनवर्टेड. अब तीसरी चीज, हाईली मैग्निफाइड. अब आप पूछोगे कि अगर मैग्निफाइड है तो दिख क्यों नहीं रहा? आपने कॉमन पैटर्न देखा है, स्मॉल डॉट, करेक्ट, छोटू सा, फिर थोड़ा बड़ा हुआ और बड़ा हुआ और बड़ा हुआ. क्या ना, इस इंफिनिटी पे तो बहुत बड़ा होने वाला है गाइस. इनफाइनाइट पे कितना बड़ा इमेज बनने वाला है? सो देयरफॉर वी चूज द वर्ड हाईली मैग्निफाइड. ठीक है, सो दैट्स द रीजन. आई होप अनिरुद्ध यू हैव फॉलोड दिस. पैरेलल है तो इंफिनिटी पे मिलेंगे, जैसे कि ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था तो रेस पैरेलल थे. इसका ऑपोजिट यूज करो लॉजिक. हां जी, करेंगे. ओके, सो फिफ्थ रे डायग्राम गोज लाइक दिस. नेक्स्ट वन. सो इसका कंक्लूजन आ गया. अब देखो फर्स्ट और इसको देखो. डू यू सी रोल रिवर्सल? इंफिनिटी फोकस, फोकस इंफिनिटी. डू यू सी द स्विचिंग हियर? राइट, अमेजिंग, राइट. एंड कमिंग टू द रे डायग्राम नंबर 6. सो बी क्विक हियर. नेक्स्ट एड्रेस बिटवीन एफ एंड पी. पहली एज यूजुअल पैरेलल विल पास थ्रू फोकस. दूसरी रे डायग्राम, दूसरी इंसिडेंट रे इन दोनों के बीच में विल गो बैक लाइक दिस. अब ध्यान से देखना, यहां पे ये दोनों रिफ्लेक्टेड रेज एक दूसरे से दूर जा रहे हैं. तो कहना इसे जितना आगे बढ़ेंगे इनके बीच की जो दूरियां हैं वो भी बढ़ती जाएगी. Am I right? So, वो दूरियां बढ़ते बढ़ते इनफाइनाइट पे तो वो कहीं ईस्ट और वेस्ट बन जाएंगे. सो दे आर नॉट गोइंग टू मीट इवन एट इंफिनिटी. यस और नो? इनफाइनाइट पे भी वो लोग काफी इनफाइनाइट दूर चले जाएंगे. सो हम उस चीज पे भरोसा नहीं कर सकते, भरोसा ही नहीं है, राइट? सो क्या करना पड़ेगा? हमें कुछ करना पड़ेगा. क्या करेंगे हम? एक्सटेंड देम बिहाइंड. ओके, सो एक्सटेंडिंग देम बिहाइंड दे आर इंटरसेक्टिंग ओवर हियर. एंड कैन आई से दैट्स वेयर माई इमेज वुड बी? बट दिस टाइम डू यू ऑब्जर्व इमेज इज फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर? कैन यू सी दैट? सो कौन सा टाइप का इमेज होगा ये? व्हाट इज द नेचर ऑफ इमेज? वेरी नाइस फ्रेम. यस जूही, इट विल बी अ वर्चुअल. एंड वर्चुअल के साथ कॉम्बो में क्या मिलता है? एंड यस इज वर्चुअल के साथ कॉम्बो में क्या मिलता है? इरेक्ट. यस तानोसी, यस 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 मोहम्मद. सो वर्चुअल इरेक्ट. एंड इफ यू ऑब्जर्व ऑब्जेक्ट इमेज मैग्निफाइड. यस, सो वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्निफाइड इमेज. आई होप एवरीवन इज क्लियर विथ ऑल 6 रे डायग्राम्स, अ बेटर इनसाइट अबाउट देम. आई होप यू गॉट इट. यस, अब आते हैं बहुत सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, पैटर्न. डू यू ऑब्जर्व अ पैटर्न? और वो पैटर्न देखना बहुत जरूरी है. ध्यान से देखो, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था, इमेज फोकस पे बना. कलर कॉम्बिनेशन देखना. ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी था, इमेज थोड़ा और बाहर आया, बिटवीन सी एंड एफ. ऑब्जेक्ट को और अंदर लेके जाओ, इमेज, देखो ऑब्जेक्ट और अंदर गया, इमेज
बाहर आ रहा है. आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे हियर? ऑब्जेक्ट को थोड़ा और अंदर लेके जाओ, इमेज और बाहर आ रहा है, करेक्ट? सो डू यू ऑब्जर्व अ पैटर्न? ऑब्जेक्ट को अंदर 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 लेके गए आप, फ्रॉम इंफिनिटी टिल बिटवीन एफ एंड पी. इमेज स्टार्ट्स फ्रॉम फोकस एंड गोज फॉरवर्ड. नेक्स्ट, ऑब्जेक्ट को और अंदर लेके गए, ऑन फोकस था एट इंफिनिटी, एंड फाइनली बिटवीन एफ एंड पी. अब इंफिनिटी से दूर तो आप जा ही नहीं सकते हो, यस और नो? इंफिनिटी से दूर इज इनफाइनाइट अगेन, सो वहां पे कोई स्पेस बचा ही नहीं है आगे लेके जाने को. सो वेयर डू वी फॉर्म अवर इमेज? ओनली ऑप्शन इज बिहाइंड द मिरर. सो डू यू सी अ पैटर्न हियर कि फर्स्ट रे डायग्राम से अंदर की तरफ लेके जाना है ऑब्जेक्ट को, एंड इमेज को धीरे धीरे बाहर लेके जाना है. सो गाइज, दिस इज द मेन मंत्रा टू रिमेंबर ऑल द रे डायग्राम्स, द पैटर्न हियर. आई होप दिस हेल्प्स यू आउट इन सम वे और द अदर, यस और नो? अमेजिंग. सो आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट टाइप, विच इज फॉर कॉन्वेक्स मिरर्स. सो कॉन्वेक्स मिरर इंसिडेंट रे पैरेलल. अब एडवांटेज ये है कि कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ दो रे डायग्राम है. ऐसा अत्याचार क्यों हुआ? क्योंकि नो मैटर वेयर, कौन से एड्रेस पे आप ऑब्जेक्ट को रखते हो, इमेज हमेशा सेम ही आ रहा है. जैसे वेरिएशन हमें कॉनकेव में मिलता है, वो ऐसा वेरिएशन कॉन्वेक्स में नहीं मिलता. दैट्स द रीजन वाई देर आर ओनली टू रे डायग्राम. सो ये है कॉन्वेक्स, ओके? सो आफ्टर रिफ्लेक्शन दे डाइवर्ज एंड दे मीट एट फोकस, क्योंकि ये आगे जाके मिलने वाले नहीं है. सो देयरफॉर दे मीट एट द फोकस, ओके? सो दिस इज कॉन्वेक्स, राइट? सो तो पहला हो गया एट इंफिनिटी ऑन फोकस. सेकेंड वन इज इंपॉर्टेंट वन, सॉरी. नाउ इफ यू ऑब्जर्व हियर, ऑब्जेक्ट एनीवेयर, कहीं पे भी रख दो आप, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला. ऑब्जेक्ट एनीवेयर, फर्स्ट लाइन पैरेलल, पासेस थ्रू फोकस. कैन यू सी दैट? सेम रूल्स अप्लाइड, सेम रूल, नो न्यू रूल फॉर दिस वन. सेकेंड वन, टिप ऑफ द ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ द कर्वेचर, सीधा लाइन खींच दो. कैन आई से विल रीट्रेस द सेम पाथ? नाउ इफ यू लुक एट द टू रेड कलर्ड रिफ्लेक्टेड रेज, कैन आई से दे आर नेवर गोइंग टू मीट ईच अदर? Yes, so we have to make them meet. So when we extend them behind, they are intersecting here. So what is the position? What is the position? Between F and P. No matter kahan rakh do aap object ko, same position milegi. Anywhere between F and P. Tell me, can I say ye image behind the mirror hai? So kaisi hogi image? Come on. What is the nature of the image? वर्चुअल, यस कृति? वर्चुअल. कैन आई से दोनों अपवर्ड जा रहे हैं, तो इरेक्ट, एंड छोटू है, सो डिमिनिश्ड, करेक्ट? सो वर्चुअल, इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड. सो ये दो ही टाइप है इन दिस काइंड ऑफ मिरर. नाउ फ्यू इंपॉर्टेंट थिंग्स फ्रॉम रिफ्लेक्शन इज दैट द न्यूमेरिकल्स. Guys, काफी लोगों को इसमें प्रॉब्लम्स आती है. द ओनली रीजन इज द साइन कन्वेंशन, वेन टू यूज वॉट, ओके? अब इसके लिए एक सिंपल सा लॉजिक है, ध्यान से सुनना. सबसे पहले ऑब्जेक्ट डिस्टेंस डिनोटेड बाय लेटर यू, एंड रिमेंबर यू शुड ऑलवेज बी पॉजिटिव, बट दिस यू विल ऑलवेज बी नेगेटिव. चाहे वो मिरर हो या लेंस हो, यू का वैल्यू अगर क्वेश्चन में आया, it will always going to be negative. So that is the first thing. V stands for image distance, F focal length, H dash ya H apostrophe H is height of object, H is the height of image. अब कुछ boards में H1 H2 होता है, कुछ boards में I and O होता है.
सो आप अपने अपने बोर्ड्स को फॉलो करेंगे, ठीक है. सो नाउ रिमेंबर, यू इज ऑलवेज नेगेटिव. फर्स्ट पॉइंट कीप नोटिंग गाइस, दिस वन इज वर्थ नोटिंग हियर. सो एच, एच यानी ऑब्जेक्ट की हाइट. अब हम ऑब्जेक्ट को हमेशा अबाव प्रिंसिपल एक्सिस बनाते हैं, एम आई राइट? एंड एवरीथिंग अबाव प्रिंसिपल एक्सिस विल बी पॉजिटिव. आई होप यू रिमेंबर द साइन कन्वेंशन. यस, एवरीथिंग अबाव इज पॉजिटिव, बिलो इज नेगेटिव, राइट इज पॉजिटिव एंड लेफ्ट इज नेगेटिव. सो क्योंकि हमेशा ऑब्जेक्ट अबाव प्रिंसिपल एक्सिस होता है, तो याद रखना ऑब्जेक्ट की हाइट कभी नेगेटिव नहीं होती. सो दैट इज द सेकेंड पॉइंट टू रिमेंबर. थर्ड वन, फोकल लेंथ ऑफ कॉनकेव मिरर. कॉनकेव मिरर, सो कहने से कॉनकेव मिरर का फोकस इज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, करेक्ट? सो दैट विल ऑलवेज बी नेगेटिव. फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स मिरर इज ऑलवेज पॉजिटिव, करेक्ट? एंड हाँ, क्वेश्चन पूछा जाता है, फाइंड वेदर द इमेज इज रियल और वर्चुअल. ठीक है, अगर रियल या वर्चुअल, यानी अगर आपको नेचर पूछा गया है ना, तो इनडायरेक्टली देयर आस्किंग टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ वी. सो इफ वी का वैल्यू नेगेटिव आया, यानी लेफ्ट साइड पे, कैन आई से दैट्स वेयर वी एक्सपेक्टेड टू बी, ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ मिरर. सो कैसा होगा ये? रियल. ओके, एंड पॉजिटिव आया तो वर्चुअल. सो इमेजिन वी की वैल्यू है -2, तो वॉट कंक्लूजन कैन यू मेक फ्रॉम हियर? इमेज इज रियल. ओके, सिमिलरली वी का वैल्यू पॉजिटिव आया, यानी बिहाइंड द मिरर है, विच इज ऑन द राइट हैंड साइड, तो पॉजिटिव यानी वर्चुअल. नेक्स्ट पॉइंट हियर इज एच डैश, यानी इमेज की हाइट पॉजिटिव हुई, यानी अपवर्ड जा रही है, तो इरेक्ट. और एच डैश अगर नेगेटिव आया, यानी इमेज नीचे की तरफ जा रही है, तो क्या लेंगे उसको? इनवर्टेड. देन अगर इमेज बड़ा है ऑब्जेक्ट से, या फिर मैग्निफिकेशन है ग्रेटर देन 1, ये काफी जगह काम नहीं आता है, बट स्टिल आई मेंशनड हियर, देन इमेज इज मैग्निफाइड. ये काफी लोगों को पता होगा. अगर इमेज छोटा है ऑब्जेक्ट से तो डिमिनिश्ड, यानी एच डैश स्मॉलर देन एच तो डिमिनिश्ड, एंड अगर इक्वल है तो सेम साइज. सो दीज आर द पॉइंटर्स दैट विल हेल्प यू अलॉट इन योर न्यूमेरिकल पार्ट. ठीक है, क्योंकि इसके न्यूमेरिकल्स में ओनली थिंग दैट कैन गो रॉन्ग मेजरली आर द साइन. आपने पूरा न्यूमेरिकल बहुत अच्छे से किया है, कैलकुलेशन माशाल्लाह, बट एक यू की साइन गलत डाल दी, एवरीथिंग गोज डाउन टू अ बिग जीरो. सो साइन कन्वेंशन इज अ मेजर थिंग अबाउट न्यूमेरिकल्स हियर. ऑलराइट, नो अभिनव, देर आर फ्यू माइनर चेंजेस इन द लेंस पार्ट, आई विल कम टू दैट एज वेल. मिरर फॉर्मूला सबको पता है, 1/v + 1/u = 1/f. कब यूज करना है ये ध्यान ले लो. ये काम एक ही काम आता है इसका, v, u, f तीनों में से दो चीजें दी है, एक अननोन है, यूज इट. 90% ऑफ द टाइम इट इज यूज टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ v, यानी कि इमेज रियल है या वर्चुअल. ओके, सो दैट्स द थिंग. मैग्निफिकेशन, m इज इक्वल्स टू हाइट ऑफ इमेज अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, -v/u फॉर मिरर एंड +v/u फॉर, यानी पॉजिटिव v/u फॉर लेंसेस. सो मिरर्स, ओके, नाउ लेंस को मैं एक सिमिलर पैटर्न में आपको एक क्विक गो थ्रू दे रहा हूं, सो दैट यू विल अंडरस्टैंड. जो मिरर में आपने किया है सेम चीज फॉलो करनी है लेंस में. ओके, सो लेट्स क्विकली स्वाइप थ्रू दिस. सो दो टाइप के लेंस, सो दो स्फीयर है, दोनों का इंटरसेक्शन पार्ट अगर आपका लेंस है, कैन यू सी द इंटरसेक्शन पार्ट? इफ दैट इज योर लेंस, देन व्हाट काइंड ऑफ लेंस इट इज? अ कॉनवेक्स लेंस. सो इट इज बेसिकली इंटरसेक्शन ऑफ टू स्फीयर्स. अब अगर दो स्फीयर है तो कैन आई से दो सेंटर्स भी होंगे? सो दीज टू डॉट्स, ब्लू वंस, आर द सेंटर ऑफ कर्वेचर C1 एंड C2. ठीक है, अब दिस इज अवर रेडियस ऑफ कर्वेचर फ्रॉम बोथ द साइड्स, एंड वॉट आर दीज टू येलो पॉइंट्स? मिड पॉइंट्स, दे विल बी योर फोकस.
So 2F1, F1, F2 and twice F2. These are the main pointers. Okay. Now, दूसरा टाइप का लेंस, अगेन टू स्फीयर्स, बट इनके बीच का जो गैप है, इफ आई कंसिडर दैट टू बी द शेप ऑफ द लेंस, देन दिस विल बी अवर कॉनकेव टाइप ऑफ लेंस. सो फिलहाल दोनों स्फीयर को हटा देते हैं, उनके सेंटर्स को ले लिया हमने, एंड द प्रिंसिपल एक्सिस ओवर हियर. सो कॉनकेव लेंस, रेडियस ऑफ कर्वेचर्स, राइट, एंड इनको हटा देंगे टू फोकस हियर. So let's name the pointers 2F1, F1, F2 and 2F2, twice the focal length. Now, ray diagram number 1, जो rules सिखाए थे वही follow करने हैं, खाली थोड़ा सा तरीका अलग होगा यहां पर, ठीक है. So observe this. तो ये pointers O, 2F1, F1, F2 and 2F2. Just like usual, question में दिया होगा object का address. Okay, and just like usual, there's a pattern. It starts from infinity, beyond 2F1, address, next address on 2F1, next address between F1 and 2F1, next address on F1, and the last address is between F1 and O. So, ye 6 positions and 6 ray diagrams. So, let's have a quick go through. Object at infinity. So, as usual, object infinity पे है, तो आने वाली rays कैसी होंगी guys? Parallel, correct? So, can I say after reflection, they have to pass through focus. अब दिमाग ये लगाना है, mirror नहीं है, ये lens है, तो light वापस टप्पा खाके नहीं आएगी, light आगे बढ़ेगी, correct? And ऊपर वाले सारे lights नीचे की तरफ, and नीचे वाले सारे lights ऊपर की तरफ bend होंगे, and they meet at focus F2. Check this out. Correct? So object at infinity, image at focus. अब आप बोलोगे कि अरे ये light image जो बन रही है intersection पे, that is on the right hand side. तो क्या ये real है या virtual? Yes? तो वो mirror वाला logic लेके यहां नहीं आना है. यहां पे expected क्या है? Mirror से expected था कि light टप्पा खाके वापस जाए. Lens यानी transparent medium. तो expected क्या है? कि लाइट पास थ्रू होके आगे बढ़े, दैट इज एक्सपेक्टेशन. तो क्या ये अकॉर्डिंग टू एक्सपेक्टेशन बन रहा है? आंसर इज यस, लाइट आगे जा रही है और मिल भी रही है. सो दैट इज नेचुरल, मींस रियल इमेज. आर यू फॉलोइंग द लॉजिक हियर? किस तरह से कहानी में ट्विस्ट लाना है कि लेंस में एंड मिरर में हाउ टू डिफरेंशिएट. ऑलराइट, सो देयर गोज अ रियल इमेज, बहुत ही छोटा है, हाईली डिमिनिश्ड एंड इन्वर्टेड. रे डायग्राम नंबर 2, करेक्ट, सेम पैटर्न गाइस. सो ऑब्जेक्ट कहां रखेंगे इस बार? विजिबल लेंथ में, विच इज बियॉन्ड, आजा भाई, 2F1, ठीक है. ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड 2F1, अप्लाई सेम रूल. नाउ एडवांटेज हियर इज दो रूल में सारे रे डायग्राम्स हो जाते हैं, दो ही रूल. मिरर में फिर भी आपको 3 रूल यूज किए थे आपने, बट यहां पे 2 ही रूल्स चाहिए. फर्स्ट, पैरेलल ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है, पोल के बदले ऑप्टिकल सेंटर. तो जो पैरेलल है वो फोकस से जाएगा. अब यहां पे तीनों अप्लाई कर लिए हमने, चलेगा कोई बात नहीं. तो पैरेलल है वो फोकस से जाएगा, ऑप्टिकल सेंटर वाला अनडिविएटेड होता है, नो बेंडिंग, उसको फ्री वे है, ठीक है. सो इट इज ऑलवेज गोइंग विदाउट डिविएशन, ठीक है. उसने फास्टैग ले लिया है, उसको कोई नहीं रोकता. नाउ हियर जो फोकस से जा रहा था, दैट बिकेम पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. वेर एवर दे मीट, वी हैव अवर इमेज. सो गाइज, आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग द टेक्निक ऑफ गेटिंग इट राइट हियर. एम आई राइट? नो, आई एम राइट. सो हियर इमेज इज बिटवीन F2 and 2F2, ठीक है, real, inverted and diminished. So pattern again the same thing. Object कहां रखेंगे हम? On 2F1, ठीक है. First line parallel, second line optical center. Parallel वाली focus से जाएगी
एंड ऑप्टिकल सेंटर वाली अनडिविएटेड जाएगी। कहां मिल रहे हैं? यहां पे। तो बना दो अपना इमेज। आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? सिंपल है गाइस, रे डायग्राम्स बोनस। ठीक है, ऑलराइट। सो इमेज इज ऑन F2। कैन आई से जहां जिस साइड बनना चाहिए वहीं बन रहा है। सो रियल उल्टा भी है तो इन्वर्टेड कॉम्बो ऑफर, यू नो दैट राइट। एंड दिस टाइम दे आर ऑफ सेम साइज। ओके, रे डायग्राम नंबर 3। देन 4 में वापस से सेम चीज। इस बार कहां रखेंगे ऑब्जेक्ट को? बिटवीन 2F1 एंड F1, राइट। पहली लाइन पैरेलल, दूसरी लाइन ऑप्टिकल सेंटर। डू यू ऑब्जर्व द रिपीटेशन? कुछ अलग नहीं है, सारे रे डायग्राम्स में खाली ऑब्जेक्ट की पोजीशन अंदर लेके जा रहे हैं एंड सेम रूल्स हर बार फॉलो कर रहे हैं, राइट। सो पैरेलल वाली जाएगी फोकस से, ये जाएगी विदाउट डिविएशन। यहां मिल रहे हैं तो वहां बन गया हमारा इमेज। डू यू ऑब्जर्व दिस? चलो, सो रियल मैग्निफाइड एंड इन्वर्टेड बट इमेज इज बियॉन्ड 2F2। सो अब रखेंगे ऑब्जेक्ट को F1 पे। सो आई होप नाउ यू गाइज आर हैविंग अ गुड ग्रिप ऑन दीज डायग्राम्स, ऑन द ट्रिक ऑन हाउ टू ड्रॉ देम परफेक्टली। कैन यू सी? फिर से सेम रूल अप्लाई किया, पैरेलल फोकस ऑप्टिकल सेंटर अनडिविएटेड और हमें मिली पैरेलल रे ऑफ लाइट। तो बताओ कहां बनेगी इमेज? कहां बनेगी इमेज? शाबाश अनिकेत, यस यस यस। पैरेलल आया मतलब इन्फिनिटी में कुछ तो बनेगा, आइदर ऑब्जेक्ट होगा या इमेज होगी, दोनों में से एक चीज तो इन्फिनिटी पे है ही। तो ये भी एक कॉम्बो बना लेना, पैरेलल है तो इन्फिनिटी है, ठीक है। सो इमेज एट इन्फिनिटी। अच्छा, इन्फिनिटी तो है बट कहने से राइट में है जहां पे एक्सपेक्टेड है, तो रियल होगा या वर्चुअल? बोलो बोलो। पैरेलल तो है, इन्फिनिटी भी है बट राइट साइड में है, तो रियल गिना जाएगा? शाबाश। सो रियल एंड नीचे जा रहा है इसलिए इन्वर्टेड एंड बहुत दूर जाके मिलने वाला ही है तो हाईली मैग्निफाइड, ठीक है। अच्छा जी, रे डायग्राम 6 अगेन, कहानी में ट्विस्ट क्या आएगा यहां पे? ये जो 6 नंबर है ना, रे डायग्राम में बड़ा खतरनाक है, थोड़ा सा चीजों को अलग कर देता है। सो इस बार ऑब्जेक्ट रखेंगे बिटवीन एफ एंड ओ, फर्स्ट लाइन पैरेलल, आफ्टर रिफ्रैक्शन, सॉरी माय बैड, इट विल पास थ्रू फोकस, ऑप्टिकल सेंटर विल गो अनडिविएटेड। नाउ ध्यान से देखो, देखो भाई ध्यान से देखो, ये वाली रे यहां जा रही है और दूसरी वाली वहां जा रही है, क्या इन्फिनिटी पे जाके भी इन दोनों का मिलन होगा? मुझे तो नहीं लगता। सो दे आर नेवर गोइंग टू मीट इवन एट इन्फिनिटी, एम आई राइट? सो हमें कुछ करना पड़ेगा, करेक्ट। सो जब हमारे दो फ्रेंड्स बात नहीं करते तो हमें आके ही इंटरफेयर करके उनको मीट कराना पड़ता है, सेम थिंग ओवर हियर। सो लेट्स एक्सटेंड देम बिहाइंड, लेट्स एक्सटेंड दिस वन बिहाइंड, कि चल भाई तू भी आ जा, इसको भी एक्सटेंड करते हैं भाई तू भी आ जा, दोनों हाथ मिला लो, जहां हाथ मिले वहां मिलेगी हमारी इमेज। नाउ कैन आई से इस साइड ही बन रही है जहां ऑब्जेक्ट था, एक्सपेक्टेड था नहीं, मिरर थोड़ी है जो टप्पा खा के वापस आई। तो किस टाइप की इमेज है ये? वर्चुअल, ये बात। तो वर्चुअल इमेज है इसलिए इसको डॉटेड बनाना मत भूलना। सो दैट्स व्हाई इट इज वर्चुअल, इरेक्ट एंड मैग्निफाइड। सो गाइज दैट्स अबाउट रे डायग्राम फॉर कॉन्वेक्स लेंस। पैटर्न अगर आपने देखा हो, ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से अंदर लाना है एंड इमेज को फोकस से लेके बाहर लेके जाना है, एड्रेस आपको पता ही होगा एंड जस्ट फॉलो दैट, सिंपल एज दैट। ओके, सो कॉनकेव लेंस, कॉनकेव लेंस में सेम दो ही बनेंगे डायग्राम क्योंकि बाकी सब रिपीटेटिव होने वाला है। सो पहला इन्फिनिटी, कैसे आएगी रेज? पैरेलल, आफ्टर रिफ्रैक्शन डाइवर्जिंग लेंस, सो
अलग हो जाएंगे, बट इनडायरेक्टली दे विल बी पासिंग थ्रू फोकस. तो यहां पे भी रूल अप्लाई हो रहा है. ठीक है, ऐसा नहीं कि एक्सेप्शन दे दो इसको, इसमें रूल अप्लाई नहीं करना. नहीं गाइस, पैरेलल डू यू ऑब्जर्व दे आर पासिंग थ्रू फोकस. करेक्ट, क्योंकि कॉनकेव का फोकस ये है, कॉन्वेक्स का फोकस वहां पर है. कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग, सो एक्सटेंड देम बिहाइंड, क्योंकि ये खुद से तो मिलने वाले नहीं है. सो दे मीट एट द फोकस, बट कहां इमेज बन रहा है? ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. करेक्ट, सो कैन आई से इमेज इज वर्चुअल, इरेक्ट एंड हाईली डिमिनिश्ड. एंड कमिंग टू द लास्ट रे डायग्राम वेयर यू कैन कीप योर ऑब्जेक्ट एनीवेयर. सो पहली लाइन, सॉरी माय बैड, ये ऑब्जेक्ट है, पहली लाइन पैरेलल, दूसरी लाइन पासिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, पैरेलल है वो फोकस से जा रही है, एंड जो ऑप्टिकल सेंटर है वो अनडिविएटेड जा रही है. ये दोनों का मिलना पॉसिबल है इच नहीं, सो वी हैव टू एक्सटेंड देम बिहाइंड. ये इसको एक्सटेंड किया, ये इसको एक्सटेंड किया, इनका मिलन हुआ एंड बन गया हमारा इमेज. करेक्ट, सो व्हाट काइंड ऑफ इमेज इज दिस? रियल नहीं है ये, नहीं है ये, वर्चुअल, इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड. सो दैट्स मोर अबाउट द रे डायग्राम्स. अगेन, रे डायग्राम्स में भी न्यूमेरिकल्स है और उसमें भी ध्यान रखना है साइन कन्वेंशन का. ठीक है, साइन कन्वेंशन का ध्यान भैया बहुत रखना पड़ेगा, एक चूक और पूरा टाइम एंड मार्क्स इन द ड्रेन. सो साइन कन्वेंशन, यू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वी इमेज डिस्टेंस, फोकस, एच एंड एच डैश. ऑलवेज रिमेंबर गाइज, प्लीज कीप नोटिंग दिस वन. ऑलवेज रिमेंबर, U is always negative. भैया ये तो छाप दो, कहीं से भी छाप दो, मिरर का न्यूमेरिकल आया या लेंस का न्यूमेरिकल आया, U हमेशा negative. So U is like the COVID test, should always be negative. ठीक है, so O यानी हमारा O यहां पे गलत आ गया, ये H आना चाहिए, basically height of object, but काफी जगह पे O भी है, यानी object की height is always positive. कॉन्वेक्स लेंस इज ऑपोजिट ऑफ कॉन्वेक्स मिरर. ठीक है, तो यहां पे कॉन्वेक्स फोकल लेंथ इज ऑलवेज पॉजिटिव, क्योंकि राइट में होता है, एंड कॉनकेव का फोकस हमेशा लेफ्ट में होता है, तो वो नेगेटिव. नाउ इफ वी इज पॉजिटिव, इस बार उल्टा हो रहा है, देखो पॉजिटिव यानी राइट में, तो अगर हमारा इमेज राइट में बनता है तो वो रियल है इस बार, पहले उल्टा था. बात समझ में आ रही है? मिरर और लेंस में कहां चीजें उल्टी होती है, इसमें कंफ्यूजन मत करना. सो ऑलवेज रिमेंबर, डोंट गो बाय दिस, इवन दिस फॉर्मूला लिस्ट. ऑलवेज थिंक कि भाई ये लेंस है, कहां बनना चाहिए, क्या वहां बन रहा है तो पॉजिटिव यानी रियल, जहां नहीं बनना चाहिए वहां बन रहा है तो वर्चुअल. फिर साइड्स तो आपको पता ही है, नंबर लाइन सबको आती है, कहां पॉजिटिव और कहां नेगेटिव लेना ये डिसाइड करो. सो अगर आपको पूछा गया इमेज का नेचर के बारे में, ऑल यू हैव टू डू इज फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ वी. पॉजिटिव आया तो रियल, नेगेटिव आया तो वर्चुअल. हाउ टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ वी? इफ आस्क्ड एनी टाइम हाउ टू फाइंड द वैल्यू ऑफ वी, इकलौता फॉर्मूला है, लेंस फॉर्मूला. ठीक है, सो लेंस फॉर्मूला इज द ओनली वे टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ वी. एच डैश यानी इमेज अपवर्ड रहा तो पॉजिटिव यानी इरेक्ट, डाउनवर्ड रहा तो नेगेटिव होगा यानी इनवर्टेड. अगर इमेज बड़ा है ऑब्जेक्ट से यानी एच डैश ग्रेटर देन एच, इमेज इज मैग्निफाइड. उल्टा हुआ तो डिमिनिश्ड, एंड इक्वल हुआ तो सेम साइज. ऑलराइट, इसमें लेंस फॉर्मूला क्या फर्क पड़ा यहां पे? जो प्लस था अब वो माइनस हो गया है. ठीक है, मिरर में प्लस था बीच में, वन अपॉन वी, माइनस वन अपॉन यू इज वन अपॉन एफ. एक ही काम है इसका, फाइंडिंग आउट वैल्यू ऑफ वी 90% ऑफ द टाइम्स. फिर है मैग्निफिकेशन, एम इज हाइट ऑफ इमेज अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, विच इज वी अपॉन यू, यानी इमेज डिस्टेंस अपॉन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस. अब फर्क क्या पड़ा यहां पे? ध्यान से देखो, माइनस वी बाय यू था मिरर में, इसमें क्या हो गया? वो प्लस वी बाय यू.
तो दो जगह साइन चेंज हुई है, प्लस का माइनस हुआ यहां पे एंड माइनस का प्लस हुआ यहां पे, am I right? And the last one is power of lens. P is 1 upon f. Power is 1 upon focal length. अब इसमें गड़बड़ कहां होती है? Major mistake is concave lens बोला है तो focal length negative ही substitute करें यहां पे भी with sign always. और convex lens बोला है तो focal length जो substitute करोगे वो positive ही लेनी है. दूसरा mistake जहां सबसे ज्यादा होती है वो है focal length की जो यूनिट है. देखो यहां पे लोग खेल जाते हैं आपके साथ, पावर का फॉर्मूला या पावर का सम आया, सब एक्साइटेड होते हैं, वन अपॉन एफ करना है यार. बट वहां पे एक्साइटमेंट में एक गलती हो जाती है, फोकल लेंथ वो जानबूझ के सेंटीमीटर में देते हैं. आपको किसमें कन्वर्ट करनी है उसको? मीटर, कंपल्सरी. दिस इज द ओनली प्लेस वेयर फोकल लेंथ शुड कंपल्सरी बी इन मीटर्स. And unit of power, diopter. So these are the things that you need to remember while solving the lens formula or numericals related to lens. Now I'm not saying to mug this up, but please understand the logic into judge these pointers. Alright guys, so I guess I have taken a lot of your time today, and thank you for giving me that time in this precious moment where you are learning last moment studies for boards. So I hope this session was interesting for you, and I hope this session at least gave you some extra insight when dealing with numericals or the ray diagrams. So I hope jin jin logo ko diagram dekh ke aray hota tha, wo expression change ho jayega. Am I right? So amazing guys. हमारे इस तरह के सेशंस आर कंटिन्यूसली गोइंग ऑन ओनली ऑन दिस चैनल, दैट इज बी राइट, और यू कैन कॉल इट ब्राइट. सो विद बी राइट ऑलवेज बी राइट. ऑलराइट, सो राइम हो गया यार. ग्रेट ग्रेट गाइस, सो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर सच कंटेंट कमिंग अप ऑन द साइट. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, कमेंट and subscribe. One important thing is, if you put in your comments with your doubts, I might be able to reply you as soon as possible. So whatever doubts you have regarding this topic, just type down in the comment box and I'll reach back to you as soon as I can with all the solution or explanation for the topic. Yes, I'm looking forward for more such session. Stay tuned on this channel. Till then, take care. Bye bye. Thank you so much. Love you guys.